चलो आज हम मस्ती करते हैं और पार्टी करते हैं। आज खूब एंजॉय करेंगे। मुझे भूख लगी है, मुझे भी खाने को दे दो। देखो देखो ये भी आ गई। मैं इतनी सुंदर हूँ और ये इतनी काली। हाँ तुम सही कह रही हो। इसे कुछ भी मत देना प्लीज, मुझे भी कुछ दे दो, नहीं तो मैं मर जाऊंगी। नहीं नहीं अब तुम्हें कुछ नहीं देंगे, भागो यहाँ से। अरे सच में मर गई क्या? हाँ। तुम दोनों को अब मैं नहीं छोड़ूंगी। तुम दोनों ने मुझे कुछ खाने को नहीं दिया और मैं मर गई। अब मैं तुम दोनों को खाऊंगी। नहीं हमें जाने दो प्लीज, हमें माफ कर दो, तुमसे गलती हुई थी। हमें जाने दो प्लीज। नहीं, अब मैं तुम दोनों को खाऊंगी। तुम दोनों ने मुझे बहुत परेशान किया। भगवान हमें बचा लो प्लीज, भगवान हमें बचा लो।